दोस्तों, ये लड़की जैसे ही देखती है कि उसके सामने फोन लटक रहा होता है और उसमें एक वीडियो होती है कि आपके पति आगे बैठे हैं 2 सीट छोड़ के अपनी लवर के साथ। फिर ये लड़की कहती है, ऐसा कैसे हो सकता है? क्या सच में मेरा पति मुझे धोखा दे रहा है? फिर ये लड़की तुरंत जाकर देख लेती है और कहती है, ये लड़की कौन है? तब ये लड़का कहता है, ये तो मेरी बहन है। तब बगल में बैठे ये चाचा कहते हैं, शर्म कर बेटे, क्यों झूठ बोल रहा है? मैं रोज देखता हूँ तू ना इस बस में लड़की का हाथ पकड़ कर बैठा रहता है और पता नहीं किया आशिकाया करता रहता है। वह तो अच्छा हुआ तेरी बीवी ने तुझे रंगे हाथों पकड़ लिया। अब ये लड़की अपने पति के साथ कुछ ऐसा करती है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय श्री राम ना लिखना भूलें। फिर ये लड़की अपने पति को छोड़कर चली जाती है।